इस फूल का जड़ आपको रातों रात अमीर बना देगा। अगर आपको कहीं मिल जाए तो करना क्या है आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले हे लक्ष्मी माता, जो भी इस वीडियो में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके घर में कभी धन की कमी मत होने देना, और कमेंट में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखे। आपको इस फूल का जड़ गंगा जल से साफ करके और 1 रुपए का सिक्का दोनों को एक लाल कपड़े में बांध लेना है, और इसे लक्ष्मी माता के स्थान पर रखकर माता लक्ष्मी की कोई मंत्र आता है तो उसे पढ़कर अपना तिजोरी में रख दे, और ध्यान रहे इसे कोई देख ना पाए।